पेन ड्राइव और मेमोरी कार्ड कोर्सेज 9109506253 या फिर 7897293790 पर व्हाट्सएप करके मंगा सकते हैं। हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम रेलगाड़ी यानी ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चंस करने वाले हैं। ऐसे क्वेश्चंस कई बार नवोदय विद्यालय के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी जरूर होते हैं, पर अगर आपने एक बार इनका बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लिया ना, तो बड़े ही आसान हो जाएंगे ये क्वेश्चन आपके लिए। मैं आपको इस लेक्चर में बिल्कुल बेसिक से कॉन्सेप्ट समझाऊंगा और अंतिम में मैं आपको ट्रिक्स भी बताऊंगा कि इन क्वेश्चंस को आप कैसे बड़े ही आसानी से सॉल्व कर सकते हो। ये देखो, ये रहा पहला सवाल आपके स्क्रीन पर रेलगाड़ी से संबंधित। एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलते हुए एक खंभे को 10 सेकेंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई बताइए। इफ ए ट्रेन क्रॉसेस ए पोल एट ए स्पीड ऑफ 90 किलोमीटर पर आवर इन 10 सेकेंड्स, फाइंड द लेंथ ऑफ द ट्रेन। चलो, बहुत अच्छे तरीके से मैं इसको आपको समझाता हूं। मान लो ये है पोल, ठीक है, ये एक पोल है और ये आपकी रेलगाड़ी है। अभी आप देख रहे हो बच्चों कि रेलगाड़ी का जो अगला भाग है, अगला शिरा है, यानी इंजन है, वो पोल के पास है ना। अभी ये पोल के पास है। अब मैं कह रहा हूं कि ये 90 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रही है और देखो रेलगाड़ी धीरे धीरे इस पोल को क्रॉस कर रही है। तो जब ये रेलगाड़ी इस पोल को क्रॉस कर गई तो इसका सबसे पिछला हिस्सा पोल के पास आ गया, है कि नहीं। इसका सबसे पिछला हिस्सा पोल के पास आ गया। तो एक बात बताओ, आप रेलगाड़ी के इंजन को देखो, सबसे अगले वाले भाग को देखो। पहले वो यहाँ थी और अभी वो कहाँ गई, यहाँ आ गई। तो इतनी डिस्टेंस यानी इतनी दूरी उसने तय की। बात आ रही है समझ में? इतनी दूरी उसने तय की और यही तो रेलगाड़ी की लंबाई है। क्या है? यही तो रेलगाड़ी की लंबाई है कि नहीं। तो रेलगाड़ी की लंबाई निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये वाली दूरी कैलकुलेट करेंगे हम। तो आप जानते हो बच्चों, दूरी बराबर क्या होता है, डिस्टेंस इज इक्वल टू समय गुणे चाल, यानी टाइम इनटू स्पीड। ठीक है, टाइम देखो हमारे पास है 10 सेकेंड और चाल है 90 किलोमीटर प्रति घंटा। अच्छा, टाइम सेकेंड में है और चाल हमारी किलोमीटर प्रति घंटा में है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं ना, इस चाल को मीटर प्रति सेकेंड में बदल लेता हूं। मैंने आपको बताया था कि अगर किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकेंड में बदलना हो तो आप 5/18 से गुणा कर देना। तो 90 है, 90 को मैं Good food makes everything great. Order online on Zomato and get it delivered home. को मैंने बच्चों 5/18 से गुणा कर दिया तो ये क्या आएगा, 25 मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है, तो हमारे पास चाल भी आ गई 25 मीटर प्रति सेकेंड और हमारे पास टाइम भी है 10 सेकेंड। तो हम दूरी निकाल सकते हैं कि नहीं। 10 सेकेंड टाइम है और चाल है 25 मीटर पर सेकेंड। ये कितना हुआ, 250 मीटर। दूरी हमारी हुई 250 मीटर। कौन सा ऑप्शन सही है, देखो डी ऑप्शन। यस, डी ऑप्शन इज द करेक्ट वन। तो रेलगाड़ी वाला क्वेश्चन समझ में आया। जब भी ऐसे क्वेश्चंस आए आप इसी तरह से सोच कर करना कि मानना एक पोल है, उसके बाद उसको एक रेलगाड़ी धीरे धीरे क्रॉस कर रही है। तो जब वो क्रॉस कर लेगी तो वो अपने लेंथ के बराबर ही तो दूरी तय करेगी और वही रेलगाड़ी की लेंथ होगी अगर हम दूरी निकाल लेते हैं तो। ठीक है ना, बहुत अच्छे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखो अगला सवाल। एक रेलगाड़ी जिसकी लंबाई 320 मीटर है, 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, एक खंभे को पार करने में यह कितना समय लेगी। A train whose length is 320 meter is running at a speed of 36 km per hour. How long will it take to cross a pole? समझो, ये एक खंभा है, ये एक पोल है, एक रेलगाड़ी आ रही है जिसकी लंबाई 320 मीटर है। मान लो ये रेलगाड़ी है और इसकी लंबाई है 320 मीटर। 320 मीटर। अब ये क्या करती है, इस पोल को क्रॉस कर लेती है। क्रॉस करती है तो मैंने अभी पिछले ही क्वेश्चन में समझाया, क्रॉस करेगी तो अपने लेंथ के बराबर ही दूरी तो तय करेगी। ठीक है ना। तो डिस्टेंस यहां से हमारे पास निकल के आया, डिस्टेंस इज इक्वल टू 320 मीटर, क्योंकि उसकी लंबाई 320 मीटर है ना। उसकी लंबाई 320 मीटर है, इसलिए हमारे पास डिस्टेंस निकल के आया 320 मीटर। हमें निकालना है टाइम और हमें यह भी दिया हुआ है कि 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है।
तो मुझे बताओ डिस्टेंस मीटर में है और जो स्पीड है वो किलोमीटर पर आवर में है, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा? कुछ याद आया? मीटर प्रति सेकेंड में बदलना होगा। बिल्कुल सही। तो हम इसको ना मीटर प्रति सेकेंड में बदल लेंगे। तो मैंने क्या बताया था, जब भी किलोमीटर पर आवर दिया हो, मीटर प्रति सेकेंड में बदलना हो, तो आप क्या करना, 5/18 से गुणा करना। हमारे पास स्पीड कितनी दी हुई है, देखो यहाँ से 36 किलोमीटर प्रति घंटा। तो 36 को अगर मैं 5 से गुणा करता हूँ 5/18 से, तो ये कितना होगा बताओ? 18 दूनी 36 और 5 दूना 10, यानी कि 10 मीटर प्रति सेकेंड। ये हमारी स्पीड है मीटर प्रति सेकेंड में। इतनी बात क्लियर है? चलो जी, डिस्टेंस हमारे पास आया 320 मीटर और स्पीड हमारे पास आ गई 10 मीटर प्रति सेकेंड। तो टाइम तो आप बड़े ही आसानी से निकाल सकते हो। टाइम का फॉर्मूला मैंने बताया था, क्या बताया था बताओ? दूरी बटे चाल। टाइम का फॉर्मूला दूरी बटे चाल। दूरी हमारी कितनी है? 320 मीटर और चाल हमारा है 10 मीटर प्रति सेकेंड। तो टाइम आया 32 सेकेंड। 32 सेकेंड है ना? तो वो रेलगाड़ी पोल को क्रॉस करने में 32 सेकेंड लगाएगी, यानी डी ऑप्शन ही करेक्ट ऑप्शन है। अगला सवाल देखते हैं। ये देखो आपके स्क्रीन पर रहा अगला सवाल। एक रेलगाड़ी 108 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से 700 मीटर पुल पार करने में कितना समय लेगी यदि रेलगाड़ी की लंबाई 200 मीटर है? हाउ लॉन्ग विल ए ट्रेन टेक टू क्रॉस ए 700 मीटर ब्रिज at a speed of 108 किलोमीटर पर आवर if the length of the train is 200 meters? समझो आप, ये थोड़ा सा एडवांस क्वेश्चन है पहले वाले से। अब आपके पास क्या है ना, एक पुल है। ये मान लो ये है एक पुल जिसकी लंबाई है बच्चों 700 मीटर। 700 मीटर, ठीक है। और एक रेलगाड़ी है, मान लो ये है आपकी रेलगाड़ी, ये आपकी रेलगाड़ी है, ये आगे वाला इंजन है इसका, ठीक है। ये रेलगाड़ी आपकी है और ये इस पुल को क्रॉस करती है। रेलगाड़ी की खुद की लंबाई है बच्चों, बताओ कितना? खुद की लंबाई है 200 मीटर और पुल की लंबाई है 700 मीटर। तो पुल को क्रॉस करने में कुल इसको कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी? 700 और 200 यानी कि 900 मीटर। यही इसमें दिमाग लगाना था कि हम क्या करेंगे, पुल की लंबाई और रेलगाड़ी की लंबाई दोनों जोड़ लेंगे। ठीक है ना? समझ में आया क्वेश्चन ना? चलो, तो इस तरह से आप देखो कि हमारा डिस्टेंस जो निकल के आया वो आया 900 मीटर। ये हमारा डिस्टेंस है, यानी कि दूरी है। आपको बस पहचानना होता है कि दूरी क्या है, समय क्या है, चाल क्या है, और आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हो। ये हमारी दूरी है 900 मीटर, ठीक बात है। अब 108 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड हमारे पास है। दूरी बच्चों हमारे पास 900 मीटर है, मीटर में है यानी कि, और स्पीड किलोमीटर प्रति घंटे में है। तो क्या करेंगे जी? बिल्कुल सही, वही काम मीटर प्रति सेकेंड में बदलेंगे। तो 108 को मीटर प्रति सेकेंड में बदलने के लिए मैं 5/18 से गुणा करूंगा। 18 6 के 108 और 6 25 30, यानी ये हो जाएगा 30 मीटर प्रति सेकेंड। तो ये हमारी स्पीड आ गई बच्चों। ये हमारी क्या आ गई? स्पीड, यानी कि गति। और हम जानते हैं हमें निकालना क्या है, पहले ये देखो, हमें निकालना है कि कितना समय लेगी, यानी इस पुल को पार करने में कितना समय लेगी। हमसे पूछा है टाइम, और हमें पता है बच्चों, मैंने फॉर्मूला बताया था, टाइम इज इक्वल टू क्या होता है? टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस बटे स्पीड, यानी कि गति। डिस्टेंस हमने अभी निकाला 900 मीटर। देखो ये पूरा लेना है ना, ट्रेन की भी और पुल की भी लंबाई। तो डिस्टेंस 900 मीटर और स्पीड अभी हमने निकाला 30 मीटर पर सेकेंड। 30, तो ये कितना आएगा बताओ? ये आएगा 30 सेकेंड। यानी ये रेलगाड़ी इस पुल को पार करने में 30 सेकेंड का टाइम लेगी। तो कौन सा ऑप्शन सही है? ए ऑप्शन ही करेक्ट ऑप्शन है ना? आसान सा क्वेश्चन था। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपके स्क्रीन पर, देखना जरा। 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती हुई एक 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी 325 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने देर में पार करेगी? In how long will a 100 meter long train running at a speed of 90 km per hour cross the 325 meter long platform? अरे बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, पहले जैसा ही तो है। अच्छा, रेलगाड़ी की लंबाई बताओ 100 मीटर है और प्लेटफॉर्म की लंबाई 325 मीटर है। तो टोटल डिस्टेंस बताओ कितना आ गया? बिल्कुल सेम टू सेम डिक्टो क्वेश्चन है पहले जैसा ही। तो डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या आ गया? 100 + 325, यानी कि 425 मीटर,
मैं सीधे सीधे कर दे रहा हूँ, बात आपको समझ में आ रही है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसा मैं आपको समझा चुका हूँ। तो डिस्टेंस हमारे पास आ गया 425 मीटर। चाल कितना दिया हुआ है, 90 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो ये 90 किलोमीटर प्रति घंटे को हम पहले क्या करेंगे, मीटर प्रति सेकेंड में बदलेंगे। उसके लिए क्या करेंगे, 5/18 से गुणा करेंगे। तो 18 पचे 90 और 5 पचे 25, यानी कि 25 मीटर प्रति सेकेंड। ये हमारी स्पीड आ गई, स्पीड आ गई, ठीक है। और हमें पता है बच्चों, हमें दिया हुआ है, देखो डिस्टेंस हमें पता है, हमने निकाल लिया यहां से। हमसे पूछा है टाइम कि कितने देर में पार करेगी। तो स्पीड हमें पता है, डिस्टेंस हमें पता है, तो टाइम तो आप बड़े ही आसानी से निकाल सकते हो। टाइम बराबर क्या होता है, यानी समय बराबर दूरी बटे चाल, है कि नहीं। समय बराबर दूरी बटे चाल। दूरी हमें पता है 425 मीटर, और चाल यानी गति भी हमको पता है 25 मीटर प्रति सेकेंड। तो 25 से 425 में अगर मैं भाग देता हूं तो ये क्या आएगा बताओ, 25 एक कम, ये 25, 17 बचा 175, ठीक है। 25 सत्ते 175, यानी कि 17 सेकेंड। 17 सेकेंड हमारा टाइम आ गया। ऑप्शन देखो कौन सा है, सी ऑप्शन ही करेक्ट ऑप्शन है, यानी वो रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म को 17 सेकेंड में पार कर लेगी, ठीक है। इसी तरह के और भी कॉन्सेप्चुअल वीडियोस के लिए ड्रोन स्कूल चैनल को सब्सक्राइब कर